लाहौर, मालाकंड, चित्राल, साहिवाल, इन इलाकों में भी ज़िलज़िले के झटके महसूस किए गए। आज़ाद कश्मीर में क्या सूरत हाल है? सरदार रजा हमें वहां से अपडेट करेंगे। सरदार रजा बताइएगा। जी बिल्कुल, मुल्क के दीगर हिस्सों की तरह आज़ाद कश्मीर में भी जो है वो ज़लज़ले के शदीद झटके वो महसूस किए गए। ताहम इनका दौरानिया तो कम था, लेकिन इस वक्त की इतला के मुताबिक आज़ाद कश्मीर के दीगर अजला वादी नीलम, वादी जेलम और रावलाकोट, मीरपुर और कोटली और बाग के जो इलाके हैं उनमें ये ज़लज़ले के झटके जो है महसूस किए गए। ताहम अभी तक की इतला के मुताबिक इन इलाकों में से किसी भी जानी या माली नुकसान की इतला हमें मौसूल नहीं हो सकी। ताहम इस वक्त लोग जो है वो कलमा तैयबा का विर्द करते हुए खुली और महफूज मकामात पे जो है वो खड़े हैं और काफी खौफ भी उनमें पाया जा रहा है। ताहम अभी तक किसी जानी या माली नुकसान सरदार रजा दौरानिया कितना था? जी दौरानिया इसका जो है वो तकरीबन 5 या 6 सेकंड का ही था, लेकिन झटका जो है वो काफी शिद्दत से आया है और इसका दौरानिया जो है वो बहुत कम था। ताहम किसी नुकसान की इतला जो है वो अभी मौसूल नहीं हुई। आज़ाद कश्मीर के दीगर जितने